तो राम राम दोस्तों, आज हम आपको कटर ब्लॉग में दिखाएंगे अपनी देसीपना। आप देख सकते हो बादल कितना छाया हुआ है और गांव में गेहूं का सीज़न चल रहा है। और आप देख सकते हो भट्टे वालों ने फिर नहीं डाल दिए, ईंट खराब ना हो इस वजह से। ये बारिश भी कितनी बदनसीब होती है जो गैर टाइम पर आकर नुकसान ही नुकसान करती है। तो दोस्तों अगर आप भी गांव से ब्लॉग करते हो तो कमेंट में जय जवान जय किसान लिखना ना भूलें। तो मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।